नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। लाइव प्रोग्राम में आपका स्वागत है। हमारे नए चैनल लाइव प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम आपको नए नए वीडियो लेकर के आपके सामने पहुंचा सकें। प्लीज़ हमारे लाइव प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। हम जो ये वेल्डिंग मार रहे हैं उसका नाम है बट जॉइंट। बट जॉइंट मारने के लिए हमें दोनों पट्टियों का जो है तो माप सीधा लेना पड़ेगा। और जो ये पट्टियों का माप है तो 150 mm, दोनों का 150 mm है। और इस पट्टी को पहले हमने घस लिया और जो है तो फिर इसे वेल्डिंग कर रहे हैं। और इसका रन भी जो है तो सीधा आना चाहिए।